नमस्कार दोस्तों, ऑटो हर्ष 9 के इस चैनल पे स्वागत है। और फिर से दोस्तों आपके लिए वीडियो लेके आया हूँ 2020 Hyundai i20 जो प्रीमियम हैचबैक सेगमेंट में इंडियन मार्केट में लॉन्च होने वाली है, जिसका कोड नेम PI3 रखा हुआ है। और ये कार जब लॉन्च हो जाएगी तब क्या उसकी प्राइस रहेगी, क्या उसकी माइलेज रहेगी, कितना इंजन पावर देगी, और जब इंडियन मार्केट में ये कार फाइनली लॉन्च होगी तो कौन कौन सी कार से ये कम्पीट करेगी, तो ये सारी जानकारी दोस्तों आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और इस वीडियो को पूरा देखिए ताकि कोई भी जानकारी आप मिस न कर पाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले जो Hyundai एक्सपेक्टेड लॉन्च डेट है i20 जो 2020 में आएगी, उसकी एक्सपेक्टेड लॉन्च डेट शेड्यूल की गई है फरवरी 2020 में। और इसकी एक्सपेक्टेड प्राइस की बात करूँ तो 6 लाख रुपीज़ से स्टार्ट होगी एंड ये कार आपको 11 लाख रुपीज़ तक आपको ये कार मिल जाएगी। और दोस्तों आप लोगों को पता है कि जब Hyundai हैचबैक सेगमेंट की बात आए तो i20 का नाम सबसे पहले आता है, क्योंकि Hyundai की ओर से सबसे बेस्ट सेलिंग हैचबैक Hyundai i20 हर कोई मंथ की हैचबैक सेगमेंट में सबसे ज़्यादा बेस्ट सेलिंग की लिस्ट निकाले तो इस i20 का नाम आ जाता था। लेकिन दोस्तों अभी इस कंपटीटर की बात करें तो इसकी मारुति सुजुकी बलेनो कंपटीटर है, टोयोटा की जो ग्लांजा आती है वो कंपटीटर है, होंडा जेज आती है, वॉक्सवैगन पोलो आती है, और टाटा की दोस्तों मच अवेटेड अपकमिंग हैचबैक जो टाटा अल्ट्रोज है वो इस कार से कम्पीट करेगी। तो दोस्तों ये दोनों कार इंडियन मार्केट में लॉन्च हो जाएगी, मतलब कि जो टाटा अल्ट्रोज है वो एंड अपकमिंग Hyundai i20। तो ये दोनों कार में से आप कौन सी गाड़ी खरीदना चाहते हो मुझे कमेंट सेक्शन में दोस्तों जरूर बताइए। तो बात करते हैं दोस्तों इंजन पावर की। तो Hyundai ने इस कार में कंफर्म कर दिया है कि जो i20 का प्रोडक्शन पेट्रोल एंड डीजल इंजन में ऑप्शन के साथ मिलेगा, जिसमें आपको 3 इंजन ऑप्शन मिलेगा। जो पहला होगा 3 सिलेंडर पेट्रोल इंजन जिसमें आपको 1.0 लीटर का टर्बोचार्ज और मैक्सिमम पावर करीबन जनरेट करेगा 180 bhp एंड मैक्सिमम पावर तो वो बताया मैंने 180 bhp, लेकिन मैक्सिमम टॉर्क आपको प्रोड्यूस करके देगा 172 Nm का। दूसरा इंजन दोस्तों मिलेगा वो है 1.4 लीटर का डीजल इंजन जो आपको BS6 नॉर्म्स को फुलफिल करेगा और मैक्सिमम पावर आपको देगा 89 bhp एंड 4000 RPM पे आपको ये कार मिल जाएगी, जिसमें आपको टॉर्क दोस्तों 220 Nm का और 1500 to 2750 RPM की आपको ये कार दिखने को मिल जाएगी, जो टाटा अल्ट्रोज एंड आने वाली बलेनो फेसलिफ्ट के साथ कम्पीट करेगी, जिसका वीडियो मैं दोस्तों आने वाले दिनों में बलेनो फेसलिफ्ट का वीडियो में अपलोड करने वाला हूं और वो भी दोस्तों देख लेना। और थर्ड दोस्तों इंजन आता है, उसमें आपको 1.0 लीटर का टर्बोचार्ज इंजन जो वेन्यू की ओर से रखा हुआ है, मतलब जो आपको वेन्यू में 1.0 लीटर का टर्बो इंजन मिलता है वही इंजन आपको आने वाली 2020 Hyundai i20 में आपको ये कार मिल जाएगी। ट्रांसमिशन की दोस्तों बात करें तो 5 एंड 6 स्पीड मैनुअल गियरबॉक्स के साथ जो CVT में ऑप्शन मिलता है वही इंजन आपको इस कार में मिला जाएगा। और एक्सपेक्ट किया जा सकता है कि उसमें आपको DCT का भी ऑप्शन मिल जाए, जो हाल फिलहाल आपको Hyundai की वेन्यू में मिल रही है। तो कंप्यूटर के दोनों बात की तो बात करते हैं उसमें मिलने वाले स्टैंडर्ड फीचर्स की। तो इसमें आपको ABS प्लस ABD मिल जाएगा, ड्यूअल एयरबैग मिल जाएगा, सीट बेल्ट रिमाइंडर जो ड्राइवर एंड को ड्राइवर को मिलता है वो मिलेगा, स्पीड एलर्ट सिस्टम्स मिलेगी, स्पीड एंड इंपैक्ट सेंसिंग ऑटो डोर लॉक मिलेंगे। और अपर वेरिएंट की बात करें तो उसमें आपको 6 एयरबैग्स के साथ साथ हिल स्टार्ट असिस्ट, व्हीकल स्टेबिलिटी कंट्रोल और स्टेबिलिटी कंट्रोल के साथ साथ आपको 6 एयरबैग्स भी आपको दी जाएगी। कंफर्ट एंड कन्वीनियंस मोड की बात करो तो उसमें आपको रियर पार्किंग के साथ साथ फ्रंट पार्किंग सेंसर, प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स के अलावा आपको टॉप एंड वेरिएंट में LED हेडलैम्प्स और काफ़ी फीचर लोडेड गाड़ी SUV जो हैचबैक है वो आने वाली है, हम कह सकते हैं। अगर आप इस गाड़ी का वेट कर रहे हो या फिर एक हैचबैक सेगमेंट का वेट कर रहे हो तो दोस्तों टाटा अल्ट्रोज एंड आने वाली Hyundai में आप अगर इंटरेस्ट रखते हो तो आपको Hyundai i20 जो 2020 में आएगी इस कार का दोस्तों वेट आपको जरूर करना चाहिए, क्योंकि ये दोनों कार काफ़ी अच्छी और अपनी हैचबैक सेगमेंट में सबसे ज़्यादा एडवांस फीचर्स लेके इंडियन मार्केट में आने वाली है। हालांकि i20 में दोस्तों आपको डिस्क ब्रेक मिल जाती है, लेकिन आने वाली 2020 जो डिस्क ब्रेक आपको चारों ब्रेक मतलब कि चारों व्हील में आपको डिस्क ब्रेक मिलेगी, वही दोस्तों सबसे अच्छी और सबसे मेन चेंजेस है उसमें। और दूसरा चेंजेस की बात करो तो जो i20 2020 होगी उसमें आपको सनरूफ जरूर मिला जाएगा। अगर आप आने वाले दिनों में प्रीमियम हैचबैक खरीदना चाहते हो तो सबसे बढ़िया पैकेज होने वाला है दोस्तों। अगर आप i20 की पहले से ही अगर आप चला रहे हो तो आपको पता ही होगा कितना स्मूथ इंजन है, उसमें आपको कितना पावर अच्छा मिल जाता है, पावर काफ़ी टॉर्की है, उसमें आपको ज़्यादा इंजन की नॉइज़ कैबिन में नहीं आती। और उसी तरह दोस्तों सस्पेंशन की बात करें तो आपको फ्रंट में आपको मैकफेरसन स्ट्रट मिलेगा एंड रियर कॉर्सन में आपको कॉपल टॉर्सन एंड बीम एक्सेल विद कॉइल स्प्रिंग मिल जाती है। उसकी टर्निंग रेडियस काफ़ी अच्छी मिलेगी, 5.2 मीटर्स दोस्तों मिल जाएगी। और ये कार दोस्तों एक स्पॉटियर डिजाइन के साथ एक डोमिनिंग लुक, अपीलिंग लुक और स्पॉटियर मतलब कि ब्लैक क्लैडिंग के साथ आएगी। तो और भी दोस्तों
प्रीवियस जनरेशन से काफ़ी अच्छी लगने वाली है 2020 हुंडई क्रेटा। और इंटीरियर की बात करें तो आपको प्रीमियम टचेस के साथ आएगा। एक्सपेक्ट किया जा सकता है कि जो मटेरियल क्वालिटी अभी हाल फिलहाल चल रही है हुंडई की i20 उससे भी काफ़ी अच्छी मिले, क्योंकि जो इतनी प्राइस भी थोड़ी बहुत ज़्यादा मिलने वाली है। लार्ज टच स्क्रीन मिलेगी, उसमें भी आपको ब्लू लिंक की टेक्नोलॉजी मिल जाती है। तो ऑल ओवर जो अपकमिंग i20 होगी वाइडर होगी, लॉन्गर होगी एंड डायरेक्टली इम्पैक्ट उसकी कैबिन पे दोस्तों पड़ेगा, क्योंकि वाइडर होने की वजह से उसमें आपको काफ़ी स्पेस भी बढ़ जाएगी। उसमें आपको लेग रूम काफ़ी अच्छा मिल जाएगा, हेडरूम काफ़ी अच्छा मिल जाएगा। उसमें आपको टच स्क्रीन मिल जाएगी काफ़ी अच्छी, जो आपको ब्लू लिंक टेक्नोलॉजी के साथ, मोस्ट एडवांस टेक्नोलॉजी के साथ हुंडई आपको ऑफर करेगा। तो गाइस इस कार की मैं कुछ कलर्स की बात करूँ तो उसमें आपको स्टार डस्ट मिल जाएगा, फायर एरिया ड्यूल टोन मिल जाएगा, पैसेंजर ऑरेंज और जो टाइफून सिल्वर आता है वो कलर मिल जाएगा। पोलर वाइट्स भी आपको इस कार में अवेलेबल होगा। तो गाइस वीडियो को पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ में दोस्तों बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि कोई भी अपडेट हमारे ओर से दोस्तों मिस न कर पाए। थैंक यू दोस्तों एंड तक देखने के लिए।